दोस्तों आप सभी को नमस्कार। ये जो आज मिक्सचर का या 12 चैनल का है, ये मिक्सचर का आज रिपेयरिंग करेंगे और इसके बारे में ये दिखा दीजिए। हम गाना प्ले करके दिखा देते एक बार। तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं, तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। दोस्तों ये वाला जो है लाइन है, इनमें सब बज रहा है और कभी कभी इनमें चर करके का आवाज भी आ रहा है। ये 6 नंबर चैनल है, इनमें आवाज भी आ रहा है। ये देखिए चर करके आवाज आ रही है, सुना देते एक बार। ऐसा आवाज आ रहा है। और एक बात और है, इनमें तो बज रहा है और माइक वाला हम लगाते हैं तो माइक वाला में नहीं बज रहा है। ये देखिए नहीं बज रहा है। ठीक है, इनको हम ओपन करते हैं, एक बार देखेंगे इनमें बज क्यों नहीं रहा और इसके बाद आवाज़ जो है चर के आवाज़ क्यों आता है। ठीक है दोस्तों, हमने खोल लिए हैं। इस साइड देखिए, यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रहा। ये माइक वाला वायर है, ये माइक वाला वायर है। इसके सामने रेजिस्टेंस जो है 100 ओम का रेजिस्टेंस लगे हुए हैं और ये जो है ये लाइन वाला ये जिसमें आवाज़ कम आता है। तो ये तो ठीक है, इनमें जो बज रहा है अभी नीचे में बज रहा है, इनमें आवाज़ नहीं आता है। तो इनके नीचे सीधे 100 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इनके नीचे लगा टच करके देखते हैं। देखिए नीचे टच करने के बाद जो है आवाज़ आ रहा है, ऊपर नहीं आ रहा है। इसके मतलब 100 ओम का रेजिस्टेंस जो है खराब है। 100 ओम का रेजिस्टेंस हम निकाल के नया लगाते हैं एक बार। ये देखिए 100 ओम का रेजिस्टेंस हम निकाल लेते हैं इनमें से। ये देखिए 100 ओम का रेजिस्टेंस निकाल लिए हैं, जो कि भूरा है, कलर ब्लैक है, फिर भूरा है। 100 ओम का रेजिस्टेंस है। इनको लगा के देखते हैं एक बार ऑडियो बजता है कि नहीं बजता है। दोस्तों ये रेजिस्टेंस 100 ओम का हम जो है लगा रहे हैं। इनके एक बार जो ऑडियो देकर देखते हैं ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पहले लाइन चालू कर लेते एक बार। ये दोस्तों चालू हो चुका है, पहले नहीं बज रहा था, अब बज रहा है। दोनों बज रहा है। इस साइड जो था रेजिस्टेंस खराब था, रेजिस्टेंस हमने लगा लिए हैं। और ये जो है 3 नंबर चैनल है, 3 नंबर साफे नहीं बज रहा है। इनमें जो है खरबर का ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, साफ नहीं बज रहा। और 1 नंबर में भी नहीं बजता है। बज रहा है, बाकी 1 नंबर नहीं बजा। इनके में हम देखते हैं कि इसमें दिक्कत क्या आई है। दोस्तों हमने ये जो है वॉल्यूम खोल लिया, इसको निकालना पड़ेगा। 3 नंबर 1 नंबर जो गड़बड़ है, 3 नंबर 1 नंबर को हमको निकालना पड़ेगा। पहले ये 9 हम निकाल लेते हैं। इसमें कुछ पहले फंसा हो, रुक जाओ दोस्तों। ये हम नट खोलेंगे, चैनल को ओपन करेंगे तभी हम कुछ कर पाएंगे। दोनों का ही निकालना पड़ेगा। दोस्तों हमने किट जो है ओपन कर लिए है। ये देखिए दोनों, ये 1 नंबर है, ये 3 नंबर है और वायर भी हम कनेक्टर हम खोल चुके हैं। ठीक है, और इनमें भी एक बार इनमें जानकारी दे देते हैं। ये भी पिन वायर हम लगा है, पिन जो है इनमें लगे हुए हैं। इनमें जो ऑडियो दे रहे थे तो बल्ब जल रहा था और मेरे बाहर सप्लाई नहीं आ रहा था। इसका मतलब है कि ये ऐसी मेरा काम कर रहा है और ये ऐसी आउटपुट के लिए जो है ये ऐसी काम नहीं कर रहा है। तो ये ऐसी हम बदल के देखेंगे। और इनमें जो है ये 3 नंबर चैनल में 3 नंबर में ये फुल आवाज़ भी दे देते हैं, तो फिर भी ये ग्लो नहीं कर रहा है। इसका मतलब ऐसा हो सकता है कि ये ऐसी खराब है, ये ऐसी सही होगा, ये ऐसी खराब। इसको ये 3 नंबर में ये ऐसे बदल लेंगे, 1 नंबर में ये ऐसे बदलेंगे। दोनों को बदल करके
तो हम चेक करा दिखा देते हैं एक बार। तो इनमें जो ऐसी है, ऐसी नंबर है 4558 जो कि लग चुका है। एक रंगा दूसरे पॉइंट का पकड़, इसको निकालना पड़ेगा। निकाल लिए हैं इनको, बाद एक बार चेक करके दिखाने के। अभी प्लग खोले हैं और इनको भी ये ऐसी भी हम खोल लेते हैं पहले। ये ऐसी 4558 ये भी नया निकाल ले हैं। इसको नया हम लगा लेते हैं इस पर। पहले रंगा मार लेते अच्छा तरीका से, पेस्ट लगा करके, तब हॉटगन से चिपकाने में सही रहेगा, आराम से चिपक जाएगी। बहुत तो है। ये जो है पेट्रोल से सफाइया कर देते हैं ताकि कचरा वचरा उसमें ना रहे। किट भी अच्छा तरीका से दिखेगा। ये वायर हम लगा लेते हैं, मिक्सचर का वायर लगा लिए हैं। एक बार इनको हम, ये देखिए दोस्तों, ए नंबर जो चैनल जो है ये मेरा क्लियर हो चुका है, ये बन गया है। और 3 नंबर में जो ऐसी लगाई थी, इनको एक बार लगा कर चेक कर लेते हैं कोड ये बज रहा कि नहीं। बनी है सुरमई देखो, तो ये भी बज रहा है, क्लियर हो चुका है। दोस्तों, इनमें जो हम बताए थे कभी कल चरचर का आवाज आ रही है, 6 नंबर चैनल, इनको भी ऐसे एक बार बदलना पड़ेगा। बाकी तो 1 और 3 नंबर चालू हो चुका है, इनको भी ऐसे ही बदलना पड़ेगा। ये देखिए आवाज कैसा भी हो रहा है। अभी चालू कर दिए, वॉल्यूम में फुल है, कभी बजता है कभी छोड़ देता है। इनको भी ऐसे ही बदल कर देखते हैं एक बार, ठीक है दोस्तों। ये भी ऐसी जो है हम निकाल रहे हैं इनको। निकल गया है। इस पर रंगा हम चढ़ा लिए ताकि जो है हॉटगन जो चिपकाते हैं आसान रहता है चिपकाने में। हॉटगन से ऐसे ही लगाने के बाद अपने आप चला जाता है।
छोटा बेटा का दोस्तों हम IC लगा चुके हैं, कोड भी लगा दिए हैं। इनके बाद एक बार लाइट देखते हैं एक बार ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ऑडियो तो आ चुका है दोस्तों। ठीक है। पूरा कंप्लीट हो चुका है। यदि आपको ये रिपेयरिंग अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।